बहुत सारी मिठाइयाँ हैं। ऑब्वियसली मैं यहाँ पे देयर इज अ प्लेस कॉल्ड स्वीट बास्केट इन मियापुर हैदराबाद, तो हम आज वहाँ पे आए हैं। वैसे नाम तो स्वीट बास्केट है, बट यहाँ पे आपको बहुत सारी तरीके की मिठाइयाँ भी मिलती हैं और उसके साथ आपको बहुत तरीके की आपको चाट्स भी मिलती है। सो चलिए गाइस कुछ चेक करते हैं। ये देखिए इनका मेनू कार्ड है ये, और वैसे तो इसमें काफ़ी सारी वैरायटीज़ है, बट ऑब्वियसली हम सब तो हम खा नहीं सकते हैं, तो हमने ऑर्डर किया है राज कचौरी विच इज़ फॉर 90 रुपीज़। एंड ये देखिए यहाँ पे गोलगप्पा लिखा हुआ है, हमने ये ऑर्डर किया है। गोलगप्पा में भी इनके पास दो वैरायटी है, एक तो आटा की वैरायटी और एक तो सूजी की है। हमने सूजी गोलगप्पे ऑर्डर किए हैं विच इज़ फॉर 50 रुपीज़। दोस्तों ये देखिए कितना यमी लग रहा है ये राज कचौरी दिखने में, तो चलिए ट्राई करते हैं। यहाँ पे इन्होंने बेसिकली जो टॉपिंग दी हुई है इसके ऊपर, वो देखिए इन्होंने धनिया डाला हुआ है और ये अनार के दाने हैं इसके ऊपर और बारीक सेब है और दही दिख रहा है मुझे। तो देखते हैं यहाँ पे इसके अंदर क्या है। दही का बहुत ही अच्छा फ्लेवर है इसके अंदर। ये स्प्राउट्स की फिलिंग है बेसिकली, और मीठी तीखी चटनी का बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा है। और ये पापड़ी भी इन्होंने डाली हुई है इसमें बीच बीच में, और ये साथ में यहाँ पे इन्होंने जो दही बड़े के बड़े होते हैं बेसिकली, जिसको भल्ले कहा जाता है, इन्होंने ऊपर वो डाला हुआ है। यम्मी। ये देखिए आप, ये जो दही बड़े हैं ये इसका बड़ा है, ये देखिए यहाँ पे। बहुत ही यमी है। यहाँ पे साइड में इन्होंने ये देखिए धनिया और दही और ये साथ में अनार के दाने, ये सब कितने अच्छे से डाले हुए हैं। मतलब दिस इज वेरी यमी गाइस, सही में। और इसमें धनिया की चटनी है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर है इस धनिया की चटनी का। साथ में पुदीना भी मिक्स्ड है इसमें। तो ये बेसिकली जैसे मैंने कहा ये मियापुर में है स्वीट बास्केट। तो अगर आपको कभी टाइम मिलेगा इस तो प्लीज़ यहाँ पे आके ये ट्राई करिए। और अभी हमने पानी पूरी ऑर्डर किया है, तो चलिए अब हम वो ट्राई करते हैं। पूरी ट्राई कर रहे हैं, देखते हैं। जैसे मैंने मेंशन किया था इनके पास में दो वैरायटी ऑफ पानी पूरी है, एक तो आटा की और एक सूजी की है। हम सूजी की ट्राई कर रहे हैं। ये देखिए इनके पास में ये आलू का मसाला है इसमें, और इन्होंने इसमें थोड़ा सा प्याज भी डाला हुआ है। तो देखिए पूरी का शेप थोड़ा सा अलग है, देखिए। बहुत ही फैंसी टेस्ट है, मिर्ची नहीं है ये, बस नीली और तीखी चटनी मिक्स है। बहुत ही यम्मी टेस्ट आ रहा है गाइस। मीठी और तीखी चटनी मिक्स करके कॉम्बिनेशन में पुदीने धनिया का फ्लेवर बहुत ही एनहांस होके आ रहा है, और ये आलू का मसाला इसका बहुत अच्छा लग रहा है। गाइस दिस इज इट फॉर टुडे।
Thank you for watching my video, and please like and subscribe to my channel. Thank you so much.